अस्सलाम वालेकुम, वेलकम है आप सभी का हमारे चैनल यूनानी AIPG रिवीजन में। आज का जो हमारा मुआलजात का टॉपिक है वो है ज़ातुर रिया मीन्स के न्यूमोनिया। ये दरअसल फेफड़े का गर्म वर्म है जो गर्म मवाद खून सफरा मुताफिन बलगम से पैदा होता है। ज़ातुर रिया में नब्ज़ मूजी चलती है। ज़ातुर रिया में बासलीक की फसद करना नफ़ा बख्श है। ज़ातुर रिया फसी लोबर न्यूमोनिया, जब कोई एक फेफड़ा या इसका कोई लोथरा मुतवर्रिम होता है तो इसे ज़ातुर रिया फसी कहते हैं। ज़ातुर रिया फसी अधेड़ उम्र के लोगों में कसीरुल वक़ी है। ज़ातुर रिया फसी का सबसे बड़ा सबब सर्दी लगना है। ज़ातुर रिया फसी के शुरू में नब्ज़ कवी और मुमतली होती है मगर आखिर में नब्ज़ दक़ीक़ और ज़ईफ़ हो जाती है। ज़ातुर रिया फसीसी यानी लोबर न्यूमोनिया और ब्रोंको न्यूमोनिया, इसमें दोनों फेफड़े मुतासिर होते हैं और इनके छोटे छोटे लोथरे मुतवर्रिम हो जाते हैं। ज़ातुर रिया फसीसी में अमूमन बच्चों में खसरा चेचक शहीक़ा के बाद हुआ करता है। ज़ातुर रिया कसीसी में नब्ज़ ज़ईफ़ सरी गैर मुनज़्ज़म होती है। डब्बा अतफ़ाल 2 साल से कम उम्र के बच्चों के ज़ातुर रिया को डब्बा या फिर उसारह डब्बा कहते हैं, बहुत ही मुफीद है। तहज्जुर रिया और आम हार्रह के नतीजे में फेफड़ों में वर्म सुलभ पैदा होता है जिसे तहज्जुर रिया कहते हैं। शहीक़ा मतलब काली खांसी, वूपिंग कफ, यह क़स्बतुर रिया और मुजराए बालाए तनफ़ुस का शदीद तादिया है जिसमें शदीद तशन्नुजी खांसी दौरों की शक्ल में आती है। शहीक़ा में तशन्नुजी खांसी के बाद एक लंबा खिंचा हुआ अम्ल शहीक़ यानी इंस्पायरेशन होता है जिसकी वजह से इसे शहीक़ा कहा जाता है और चूँकि इस अम्ल शहीक़ के दौरान हुप के मानिंद आवाज़ निकलती इसलिए इसे वूपिंग कफ कहा जाता है। शहीक़ा की खुसूसी अलामत ये है कि हफ्ता अशरा तक ज़ुकाम रहने के बाद शदीद नौबती खांसी की शिकायत होती है। दवाउल मूज़ हब्बे लोबान सफ़ूफ़े काकरा सिंगी शहीक़ा में खिलाना मुफीद है। सिल मतलब पिथेसिस, सिल के मानी लागरी के हैं जो कि इस मर्ज़ में लाजिम है, लिहाजा ये नाम अर्ज़ लाजिम पर रखा गया है। सिल फेफड़ों का मखसूस क़रा है जो माद्दा सुल्या से पैदा होता है। अल्लामा कर्शी ने दिक़ और रिया के ज़ख्म के मजमुआ को सिल कहा है। शेख के नज़दीक सिल वो मर्ज़ है जिसमें बुखार नहीं होता और दम्मा जैसी हालत पैदा हो जाती है, यानी फेफड़ों में गलीज़ और लेसदार बलगम हमेशा गिरते रहते हैं। आम मानी में सिल और इस रीम को कहते हैं जो फेफड़ों और सीना में जमा हो जाते हैं। अली इब्न रब्बन तबरी का कौल है कि माद्दा सिल्या से अमूमन बाएं फेफड़े की चोटी माऊफ होती है, चोटी मीन्स अपेक्स माऊफ होती है और इस माद्दा से शुरू में छोटे छोटे सख्त गोल दाने या उभार यानी ट्यूबरकल बनते हैं जो कुछ अरसा बाद नरम होकर गल कर बलगम के साथ पीप की शक्ल में खारिज होते हैं। इन दानों और रिया के गलने की वजह से गड्ढे यानी कैविटीज़ पर जाते हैं। गरीउल मुस्क सरेशम माही दवाई किब्रियत दवाई खुरफा सिल में मुफीद है। नफ्सुद दम पीप थूकना, जो पीप सीना से निकलती है इसमें पहले सीना में दर्द और फोड़ा होता है। क़ीहुस सदर, इसका मफ़हूम है वो पीप जो जोफ़े सदर में जमा होता है, इसका सबब वो दबीला है जो सीना में पैदा हो जाता है। क़ीहुस सदर अक्सर ज़ातुल जनब यानी प्लूरिसी मुज़मिन के बाद हुआ करता है। ज़ातुल जनब या जनाब प्लूरिसी ज़ातुल जनब खालिस को ज़ातुल जनब हकीकी और ज़ातुल जनब सही भी कहा जाता है। ज़ातुल जनब खालिस वो वर्म है जो गशाउर रिया, गशाए सद्र, गशाउल अज़ला में होता है। ज़ातुल जनब गैर खालिस इसे ज़ातुल जनब मुगालता और ज़ातुल जनब गैर सही भी कहते हैं। ज़ातुल जनब गैर खालिस वो वर्म है जो पसलियों के दरमियान के अज़लात में इस झिल्ली में होता है जो पसलियों को बाहर से ढकती है। ज़ातुल जनब दमवी में नब्ज़ अजीम और मिनशारी होती है। ज़ातुल जनब सफरावी में नब्ज़ सरी मुतवातिर होती है। ज़ातुल जनब दमवी में मुतासिरा गशाउर रिया के मुखालिफ जानिब के बासलीक की फसद खोलते हैं। ज़ातुल जनब सफरावी में इसी तरह के बासलीक की फसद खोली जाती है।
شوسا وہ ورم ہے جو عضلۂ خلف یعنی نیچے کی ہر طرف کی 5 پسلیاں کی جھلی میں ہوتا ہے۔ رازی کا قول ہے کہ ذات الجنب میں جب مادہ کا رخ اوپر کی طرف ہو تو فسد نہایت مفید ہے۔ ذات الصدر جب ورم غشاء الصدر یا غشاء الرئہ کے اس حصے میں ہوتا ہے جو عظم قصد یعنی اسٹرنم ملا ہوا ہے تو اسے ذات الصدر کہتے ہیں۔ ذات العرض جب ورم غشاء الرئہ کے اس حصے میں ہوتا ہے جو پیچھے مہروں سے ملا ہوا ہو تو ذات العصر کہلاتا ہے۔ خانقہ جب پوری غشاء الرئہ متورم ہو جائے تو اسے خانقہ یعنی گلا گھونٹنے والا بولا جاتا ہے۔ جمود الصدر سینہ جکڑنا، پلمونری ایپوپلیکسی اسے برد الصدر یعنی سینہ کا ٹھنڈا ہونا، برودت سے یہ برد الصدر ہے، سینہ کا ٹھنڈا ہونا بھی کہتے ہیں۔ اس مرض میں سینہ کے عضلات، پردے اور پھیپھڑے ٹھنڈے ہو کر جم جاتے ہیں جس کے نتیجے میں سینہ پھیل نہیں سکتا۔ ورم سدی یعنی میسٹائٹس پستان میں دودھ جم جانے اور متعفن ہو جانے سے ورم ہار پیدا ہو جاتا ہے۔ حلمۂ پستان کا چھوٹا ہونا ورم سدی کا عام سبب ہے۔ تمدد سدی پستان کا تناؤ، اس مرض میں پستان میں دودھ کے زیادہ مقدار میں جمع ہو جانے سے ورم کے بغیر تناؤ پیدا ہو جاتا ہے۔ تعقد سدی پستان کی گانٹھ، اس میں بالغ ہونے کے وقت چھاتیوں میں گڑھ پڑ جاتی ہے، یہ فطری طور پر ہوتا ہے۔ قلت لبن یعنی دودھ کی پیدائش کم ہونے کا سبب یہ ہے کہ پستان کو قوت جاذبہ کمزور ہو جاتی ہے۔ اللہ حافظ۔